ये शक्ल देख लीजिए, बहुत ही मासूम दिख रही है लेकिन है नहीं, बहुत बड़ी वाली बुक्कर है। ये सारा जितना भी रखा हुआ है इसी के लिए रखा हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, ये एक बार में मुंह में चला जाएगा, जैसे फुचका खाती है एक बड़ा मुंह खोल कर। देखिए ये बहुत बड़ी वाली बुक्कर है, शक्ल से दिखती है कि बहुत शरीफ है लेकिन है नहीं। और ये इसका पार्टनर है, ये भी एक नंबर का बुक्कर ही है। अच्छा खाना है, तुम क्यों शर्माए, तुम्हें खाओ।